अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आमिर ठाड़ वाला। उम्मीद है अल्लाह ताला के फजलो करम से आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे पास एक इस्त्री है, ये ख़राब हो चुकी है, ये शॉर्ट हो चुकी है। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आपने अपनी ख़राब शॉर्ट इस्त्री को कैसे रिपेयर करना है, कैसे इसे ठीक करना है, और ये ख़राब क्यों होती है, ये शॉर्ट क्यों होती है। आज मुकम्मल मैं आपको तफसील से बताऊँगा कि ये मसला क्यों आया और कैसे आया, और आप आने वाले वक्त में इस मसले से कैसे बच सकते हैं। अगर आपकी इस्त्री शॉर्ट हो जाती तो आपकी जान को भाई खतरा है, बिल्कुल। क्योंकि जैसे कि सर्दी का मौसम चल रहा है तो कपड़े धूप तो निकलती नहीं है, तो गीले कपड़ों पर इस्त्री को जब अप्लाई करते हैं तो अक्सर इस्त्री शॉर्ट होती है, उसकी वजह से हमें करंट लग जाता है। तो लिहाजा अपने और अपने प्यारों की जान का ख्याल रखें। और अगर आपकी इस्त्री खराब हो चुकी तो आप अपने घर पर खुद रिपेयर कर सकते हैं। यह कोई इतना बड़ा रॉकेट साइंस या इतना बड़ा कोई पर्पस नहीं है। जस्ट आपके पास एक पेचकस होना ज़रूरी है। जो इस्त्री शॉर्ट का है, आपके पास एक टेस्टर होना चाहिए। इस तरह का आपके पास टेस्टर हो, आप लगा के चेक कर सकते हैं कि ये शॉर्ट है। अगर ये एलईडी बल रही है तो जनाब इसलिए आपकी शॉर्ट है। तो मेरे पास ये मीटर है, मीटर पे मैं आपको क्वांटिटी कर सकते हैं कि ये शॉर्ट है कि नहीं। अगर आपके पास टेस्टर नहीं है, मीटर है, तो आप मीटर से भी कर सकते हैं। तो मैं बिना टाइम जाया कि ये पावर लगाए ताकि ये गर्म ना हो जाए, तो इसको मैंने खोलना है। ये देखें, ये इस्त्री हमारी शॉर्ट है। इसको मैं चेक करवा देता हूँ। मीटर के ऊपर ये क्वांटिटी बोल रही है, ठीक है। ये देखें, एक पॉइंट पे नहीं बोल रहा तो दूसरे पे मैंने लगाया, ये फुल शॉर्ट है। ये देखें, बॉडी के साथ जैसे लगाया ये फुल शॉट है। तो अब इसके मैं ये पेच वगैरह सब खोल लेता हूँ ताकि वीडियो ज्यादा लंबी ना हो। इसको ओपन कर लेता हूँ, फिर आपको बताता हूँ ये कहाँ से स्टार्ट हुई है। ये देखें, इसके हैंडल के पेच वगैरह मैंने सब ढीले कर लिए हैं, खोल लिए हैं। अब ये वायर हमने इसकी खोलनी है। जस्ट इसकी कोई पॉइंट शॉर्ट है, ये देखें, इसको एक खींच पड़ गई है, टच हमारा कर रही है, ठीक है। ये शॉर्ट हो गई है। अब इसको मैं खोल कर इसको जनाब मेरी रिपेयर करता हूँ और आपको बताता हूँ कि ये रिपेयर कैसे होगी। ये देखें, इस्त्री को मैंने ओपन कर लिया है। ये वाला जो हमारा पॉइंट है ना, ये बॉडी के साथ टच हो चुका है। ये पॉइंट बॉडी के साथ टच हो चुका है, जिसकी वजह से मीटर पॉइंटिटी बोल रहा था इस्त्री शॉर्ट थी। तो ये मसला आया क्यों? ये मसला भाई इसलिए आता है कि जब इस वायर को खींच पड़ती है, आपकी इस्त्री आपके हाथ से गिर जाती है, या आपने तार को खींच लिया है, या इस तरीके का कोई भी मसला आता है, तो ये देखें, ये पतरी विंगी हो गई है, टेढ़ी हो गई है, तो ये इस बॉडी के साथ लगने लगी और इस्त्री हमारी शॉर्ट हो गई है। तो इस वायर को आपने ना जस्ट आज मजबूत करके लगाना है। ये भी मैं आपको तरीकाकार बताऊंगा। और आपने इस चीज का काम का ध्यान रखना है। ऐसा काम नहीं करना कि ये तार को खींच पड़े और आपकी इस्त्री शॉर्ट हो जाए। ये देखिए, ये पत्ती बिल्कुल टेढ़ी हो चुकी है। प्लास की मदद से आपने एहतियात के साथ इसे सीधा करना है, ताकि नीचे के पत्थर की प्लेट होती है जिसके ऊपर ये लगा होता है, ताकि वो ना टूट जाए। ये देखिए, ये पॉइंट टेढ़ा हो चुका है। इसको आपने एहतियात के साथ इस तरीके से सीधा कर लेना है, ठीक है। ये देखें, बिल्कुल स्ट्रेट सीधा कर लेना है। तो अब मीटर के ऊपर मैं चेक कर लेता हूँ कि ये अभी भी क्वांटिटी पे बोल रही है कि नहीं। ये देखें, ये मीटर है, इसको मैं ऑन करता हूँ। ये देखें, अब बिल्कुल 0 पॉइंट है, कोई पॉइंट भी इसका नहीं बोल रहा। जब बॉडी के साथ लगाते हैं तो ये देखिए बोलती है, ठीक है। और अब ये नहीं बोल रही। शॉर्ट इसकी खत्म हो चुकी। शॉर्ट इसकी क्या हुआ था, ये वाली बॉडी, ये हमने सीधे कर लें बिल्कुल। अब इसको फिट करके आपको चला के इसकी दोबारा टेस्टिंग करते और दिखाते हैं। और उसके बाद इस वायर को कैसे आपने टाइट करना है, ये भी आपको तरीकाकार मुकम्मल दिखाता हूँ। अब ये देखें, बिल्कुल हमारा ये पर्पस काम कर चुका है। ये सीधी हो चुकी है, ये देखें इस तरीके से ये पत्तियां सीधी हो चुकी हैं। अब ये शॉर्ट नहीं होगी। तो अब मैं इसको फिट कर लूं ताकि वीडियो ज्यादा लंबी ना हो। एहतियात के साथ सीधे तरीके से आपने इसे फिट वीडियो ज्यादा लंबी ना हो। ये देखें, मैंने इस्त्री को इस तरीके से फिट कर दिया, अच्छी तरीके से इसके पेच वगैरह टाइट कर दिए हैं। अब ये इस्त्री हमारी बिल्कुल ओके हो चुकी है। इस तार को अपने सेफ इस तरीके से करना है। आप चाहें तो अंदर सोल्यूशन टेप भी लगा सकते हैं, या इसको अच्छी तरीके धागे से भी टाइट करके बांध सकते हैं। मेरे पास तो ये टाई है, मैं इस टाई को इस्तेमाल करूंगा। ये वाली टाई है, तकरीबन इसको 3 या 4 मरतबा इस तरीके से राउंड घुमा के इसको मैं टाइट कर दूंगा, ठीक है। ताकि ये वायर को दोबारा खींचना पड़े, ठीक है। इस तरीके से आप अपनी इस्त्री को शॉर्ट होने से बचा सकते हैं। ये वाला ट्रिक लगा लें। जब तक आपकी वायर टाइट नहीं होगी तो आप ये देखें, इस तरीके से मैंने इसको टाइट कर दिया है। तो जो इजाफी टाई है उसको मैं यहाँ से कट कर देता हूँ, ठीक है। अब इसको मैं फिट करके चला के आपको चेक करवाता हूँ। बिल्कुल भी अब शॉर्ट नहीं है। दोनों पॉइंट पे मैंने लगाया, बिल्कुल शॉर्ट नहीं है, ठीक है। अब मैं इसका आपको स्विच लगा के चेक करवा देता हूँ, ठीक है। ये देखें, ये मैंने इसको पावर दे दी है। अब ये इस्त्री हमारी ऑन होने वाली। ये एलईडी का कवर नहीं लगाया मैंने वीडियो में एलईडी दिखाने के लिए। ये देखें, थर्मोस्टेट से ऑन हो चुकी है, बिल्कुल भी इसके अंदर अर्थ नहीं आ रहा, ठीक है। ये देखें, मैंने टेस्टर भी लगा दिया है। अब ये शॉर्ट नहीं है, ठीक है। ये देखें, बिल्कुल प्रूफ हो चुकी है।
तो आप अपनी इस्त्री इस तरीके से खुद रिपेयर कर सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मजीद इस तरह की इन्फॉर्मेशन वाली वीडियोस देखने के लिए टेक्नोलॉजी वाली वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर दें और मिलते हैं नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।